हो गया। जामनी खिचड़ी आड़ा तो ट्राली लाई के फेरा ना जाना नहीं मैं लाल ऐसा आएगा अबू तो मैं बदे हैं नहीं पेट्रोल हो पेट्रोल का तरीका लक्की में हमने आग पावने ओने याद न ला कि मेरा मुक्को है मैं शबाज से थिगड़ी दे में जावना पवाने ठीक है तू आ जा कड़ाक तो सोना पिछले साल ले बता पिछले साल दिखती हां पुरानी मजबूत समझ चाहिए कोई पुरानी माने पुरानी आजकल की दुआई हाँ এটা পড়ে থাকবে এই নিয়ে भी दोस्त ने नहीं भी रोल ये रास्ते हां जो सोना बच्चा कहां कीता है हां नहीं तो बोल बिस्मिल्लाह
अंदर बैठा बुला बत्ती ला की मोल लाई बड़ा 1,52,000 रुपया एक पैसे तो लगा एक बंदे का रोक लिया ओ लाई लाई तो बड़ा पाया इतने पैसे नहीं चाचे तो प्रेशर पता लग जाता गरम हो गया हाँ हाँ ऐसा क्या चली चली चाचा मैं था कि चाचा सी मोड़ आ गया जिले तुस जलावना ना आ रहा वो कदम चलावना कोई पता नहीं रखे चिरावना कैसे आ जाए सही पहली दीवार से पानी चलाया है छोर किधर गया निक्का निकू हाँ वो जाली तो जड़ा तो लगी हुई वो ट्रैक्टर चलाता है ट्रैक्टर चला लेंदा हाँ माशाल्लाह ट्रेन है हमारे मोटर है ना तो चला लेंगे तो 7 साल से मोटर ड्राइवर चला लेंगे टकड़ा हो जाती शहर का भी ਹੁਣ ਕਿਵੇਂ ਤੇਲ ਮਿਲਦਾ ਪਿਆ हाँ ਹੁਣ ਕਿਵੇਂ ਮਿਲਦਾ ਪਿਆ ਲੀਟਰ ਤੇਲ मोटा पे ਤੇਲ ਕਿਵੇਂ ਮਿਲਦਾ ਪਿਆ हाँ गंदा पानी अपना 200 से 40 रुपया जिम्मेदार हो गया पानी का ऊपर तो सीधे नहीं बड़ा पिया मैं समझ नहीं पता मुला आ रही पानी ना ढाई पता लगा गया ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਗੇੜਾ ਲਾਉਣ ਲੱਗਾ ਦੁਆ ਕਰੇ ਗੇੜਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਕਿਵੇਂ ਲਾਉਣਾ ਦੱਸਿਆ ਭਾਈ होना तो नहीं मशीन दूसरा नहीं केड़ा लगता अब फायर कोई काम डाल दे लेकर पर खड़ा
ਗੇੜਾ ਮੈਂ ਲਾ ਲਿਆ ਤੇ ਬੜਾ ਔਖਾ ਲੱਗਾ। बेहतरीन चीज़ है।